हेलो दोस्तों, बात करेंगे आज टोरेक्स सिरप के बारे में। ये किस मर्ज़ में काम आती है। जैसे आपको बहुत ज़्यादा ठंड लग गई है और सीने में खरखर हो रही है या सीने में हल्का दर्द रह रहा या खांसा तक नहीं आ रहा, तो उसके लिए बहुत ही अच्छी। जैसे आपको सूखी खांसी हो रही है तो उसके लिए बहुत ही बेस्ट सिरप है और ये दिन में करीब 3 बार यूज़ करी जाती है गर्म पानी के साथ, एक एक ढक्कन। और ये टोरेक कंपनी का है, करीब 100 ml की बोतल में होता है। और ये एमआरपी की बात करें, करीब 120 रुपये में किसी मेडिकल स्टोर पर आसानी से